छेड़े का भी उतारना। हरिद्वार अहमदाबाद ट्रेन एक्सप्रेस कुछ शेड्यूल अराइवल और मेरा नंबर चाहिए तो नंबर भी लेके जाना। गाड़ी नंबर 9-0-5-9 बांद्रा टर्मिनल जामनगर इंटरसिटी एक्सप्रेस सरसाना निर्धारित समय पर आगे रही सांझे 5 से प्लेटफॉर्म क्रमांक 1 पर पहुंचने वाली सभ्यता से कृपया ध्यान दीजिए। गाड़ी नंबर 1-9-0-5-9 बांद्रा टर्मिनल जामनगर इंटरसिटी एक्सप्रेस अपनी निर्धारित समय पर चल रही है। यहाँ शाम 5